रावण एक बार एक पक्षी से भी डर गया था। यह कथा हमें बताते हैं संपाति, जो जटायु के बड़े भाई थे। संपाति वानरों से कहते हैं कि केवल जटायु ही ऐसे नहीं थे जिन्होंने रावण के अहंकार को चोट पहुंचाई थी। वे बताते हैं, एक बार मैंने स्वयं देखा था, रावण अपने पुष्पक विमान में एक यक्ष कन्या को उसकी इच्छा के विरुद्ध ले जा रहा था। वह रो रही थी, चिल्ला रही थी और मैं उसे बचाने के लिए आगे बढ़ा। इसी तरह कुछ समय पहले मेरे पुत्र सुपार्श ने भी एक अत्यंत दिव्य स्त्री को रावण द्वारा ले जाते हुए देखा। वह देवी निरंतर पुकार रही थी। राम, लक्ष्मण, सुपार्श ने उसकी सहायता करने का प्रयास किया, लेकिन उस समय रावण ने हाथ जोड़कर उससे विनती की, मुझे जाने दो। यह जानकर आश्चर्य होता है, क्योंकि जो लोग रामायण का गहराई से अध्ययन करते हैं वे जानते हैं कि रावण का स्त्रियों के प्रति चरित्र कभी शुद्ध नहीं था। वह एक अत्याचारी और अहंकारी व्यक्ति था। और यही प्रश्न आगे उठता है, फिर माता सीता के साथ उसने वैसा व्यवहार क्यों नहीं किया? उसने बलपूर्वक कुछ करने का प्रयास क्यों नहीं किया? इस रहस्य का उत्तर हमें सुंदरकांड में मिलेगा।